लिविंग विद शहपर। और आज का जो मेरा वीडियो है वो है मटन चाप। मैं मटन चाप कैसे बनाती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मैं दिखाती हूँ कि मैं किस तरह मटन चाप बनाती हूँ। आज मैं बनाने जाऊंगी मटन चाप। उसके लिए मैंने मटन के चाप के पीसेस लिए हैं इस तरह के। इसे मैं डाल दूंगी। उसके बाद उसके लिए लूंगी 1 टेबल स्पून ऑनियन, पिसा हुआ ऑनियन, 1.5 टेबल टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार और ब्लैक पेपर काली मिर्च 1 टीस्पून और 1 टेबल स्पून ऑयल। इन सभी को हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये फर्स्ट मैरिनेशन है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, सूखा होता है। आप इसे रोटी के साथ या डायरेक्ट किसी भी सॉस के साथ खा सकते हैं। तो मैं इसमें डाल दी हूँ ब्लैक पेपर 1 टीस्पून और सॉल्ट टेस्ट के अनुसार और 1 टेबल स्पून ऑयल और इसे मिक्स कर दीजिए। थोड़ी देर इसे 10 से 15 मिनट ऐसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं। 10 से 15 मिनट छोड़ देंगे ऐसे। उसके बाद इसमें 50 ml पानी डाल के इसको गलने तक पकाएंगे। अभी हम इसे 10-15 मिनट इसी तरह छोड़ रहे हैं। 10 से 15 मिनट से ढक के छोड़ देते हैं। अब ये 10 से 15 मिनट से मैरिनेट करके मैंने रख दिया था। अब इसे 50 ml पानी डाल के इसे गलने तक पकाएंगे। पानी डाल के इसे ढक के गलने तक पकाना है। ये देखिए, ये बिल्कुल तैयार हो गया है और गल भी गया है अच्छे से। इसे ढककर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद फिर सेकंड मैरिनेशन की तैयारी करेंगे। अब ये मटन ठंडा हो गया है। इसकी सारी ग्रेवी भी इसमें डाल देंगे। उसके बाद सेकंड मैरिनेशन में हम डालेंगे 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून चाट मसाला, थोड़ा सा फूड कलर, ऑरेंज फूड कलर है ये, चाट मसाला मैंने लिया था एवरेस्ट का चाट मसाला, और 2 टेबल स्पून ग्राम फ्लोर जिसे बेसन भी कहते हैं। ये बाइंडिंग का काम करेगा जब आप तेल में फ्राई कीजिएगा। उसके बाद थोड़ा कसूरी मेथी क्रश करके डाल दीजिए। और इन सबको अच्छे से इसमें मिला दीजिए। चलिए अब हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से मिल गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। चलिए फिर फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हम पहले तेल गरम कर लेंगे। जब तक तेल गरम होता है
इसमें हम थोड़ा एक नींबू डाल देंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म होना चाहिए, नहीं तो ये सारे मसाले तेल में छूट जाएंगे। ये देखिए तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डालना शुरू करती हूँ। ज़्यादा नहीं डालिए, जितना तेल इस करके इसको फ्राई करें। देखिए तैयार हो गया आपका मटन चाप फ्राई। आप इसे टमाटो सॉस के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, ग्रीन चटनी के साथ खाइए। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही टेस्टी। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं इस तरह की रेसिपी आपको हमेशा बताती रहूँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।